ડાંગ જિલ્લામાં સતત વરસાદી વાતાવરણ, ઝરમર વરસાદ સાથે આહલાદક દ્રશ્યો સર્જાયા. પ્રવાસીઓએ સર્પગંગા તળાવમાં કુદરતી સૌંદર્ય વચ્ચે નૌકા વિહારની મજા માણી. બીજી તરફ ઘાટ માર્ગમાં વાહન ચલાવવું મુશ્કેલ બન્યું. સુરેન્દ્રનગરના શહેરી તથા ગ્રામ્ય વિસ્તારોમાં કન્જક્ટિવાઇટીસના કેસમાં સતત વધારો. સરકારી હોસ્પિટલોમાં કન્જક્ટિવાઇટીસના રોજના નોંધાઈ રહ્યા છે 60-70 કેસ. હોસ્પિટલોમાં દર્દીઓ વધતા ડોક્ટરોએ લોકોને સતર્ક રહેવા માટે કરી અપીલ. રાજ્યમાં અત્યાર સુધી 2 લાખથી વધુ લોકોને આવી આંખ. આરોગ્યમંત્રીનું નિવેદન, દવાઓનો પૂરતો જથ્થો ઉપલબ્ધ. હાલ કેસમાં થઈ રહ્યો છે ઘટાડો. અરવલ્લીમાં ખાવાના કેસમાં વધારો. મેઘરજના હરિઓમ આશ્રમ શાળાના 39 વિદ્યાર્થીઓની અસર. તમામ વિદ્યાર્થીઓને આંખમાં દુખાવો અને આંખ લાલ થવાની હતી ફરિયાદ. મેઘરજ સરકારી હોસ્પિટલમાં બાળાઓની કળાઈ સારવાર. રાજકોટના ધોરાજીમાં સિવિલ હોસ્પિટલમાં તબીબોની ઘટ. ઓર્થોપેડિક અને આંખના ડોક્ટરોની જગ્યા ખાલી. હાલ ધોરાજીમાં વધી રહ્યો છે આંખનો રોગચાળો. ડોક્ટરના અભાવે લોકો ફરજિયાત ખાનગી હોસ્પિટલમાં જવા મજબૂર. ડોક્ટરની નિમણૂક કરવા માંગણી. તો સુરતમાં રોગચાળો વકર્યો. મગદલ્લાના યુવકને 2 દિવસ તાવ આવ્યા બાદ મૃત્યુ. સિવિલ હોસ્પિટલમાં સારવાર હેઠળ હતો યુવક. સુરતમાં વધી રહ્યા છે ડેન્ગ્યુ, મલેરિયા, કમળો, ટાઇફોઇડના કેસ. જુલાઈ મહિના દરમિયાન ડેન્ગ્યુના 35 કેસ નોંધાયા. સુરતમાં ખાવાના કેસ તથા પાણીજન્ય રોગચાળો વધતા 11 ધન્વંતરી રથ શરૂ કરાયા. રથમાં મફતમાં લોકોને સારવાર મળી રહે છે. વિવિધ કન્સ્ટ્રક્શન સાઇટ પર જઈ શ્રમિકોના આરોગ્યની કરાઈ રહી છે તપાસ. રાજકોટના ચૂના માર્કેટયાર્ડમાં કપાસિયા તેલમાં પામોલીન નાખી ભેળસેળ કરનારાઓનો પર્દાફાશ. સોનિયા ટ્રેડર્સમાં શંકાના આધારે આરોગ્ય વિભાગે કરી તપાસ. લાખોની કિંમતનું તેલ જપ્ત. તેલના વિવિધ નમૂના લઈ લેબોરેટરીમાં મોકલવામાં આવ્યા. રાજકોટમાં નશાયુક્ત સિરપ વેચાણનો મામલો. ક્રાઇમ બ્રાન્ચે 6 લોકો સામે કર્યો ગુનો દાખલ. 3 જુલાઈએ શંકાસ્પદ સિરપ ઝડપી. 73 લાખથી વધુની કિંમતનો સિરપનો જથ્થો જપ્ત કરાયો. આયુર્વેદિક બોટલમાં ઇથાઇલ આલ્કોહોલ ભરતા હોવાનું બહાર આવ્યું. ભાવનગર શહેરની 800થી વધારે જર્જરિત બિલ્ડિંગો. તંત્રએ માત્ર નોટિસ આપી સંતોષ માન્યો. મહાનગરપાલિકા દ્વારા એક પણ બિલ્ડિંગ તોડી પડાઈ નથી. માધવ હિલ કોમ્પ્લેક્સનો ભાગ ધરાશાયી બાદ તાત્કાલિક જર્જરિત બિલ્ડિંગ ધારકોને ખાલી કરવા માટે સૂચના અપાઈ. ભાવનગરમાં માધવ હિલ બિલ્ડિંગનો સ્લેબ ધરાશાયી થયો. બે માળની બાલ્કની પડતા ભોયરામાં આવેલી બીઓબી બેંક સહિત 10 દુકાનો દબાઈ. 1 મહિલાનું મોત. 17 લોકો ઇજાગ્રસ્ત થયા, જ્યારે 10 જેટલી દુકાનોમાં કાટમાળ પડ્યો. દુર્ઘટના અંગે મેયરનું નિવેદન. કહ્યું જે પણ જવાબદાર હશે તેની સામે કાર્યવાહી થશે. ઘટનાને લઈને અધિકારીઓને તાત્કાલિક સૂચના અપાઈ. જર્જરિત બિલ્ડિંગોને નોટિસ અપાઈ હોવાનો પણ કર્યો દાવો. દુર્ઘટના ઘટતા તમામ ફ્લેટ ધારકોને તાત્કાલિક ફ્લેટ ખાલી કરવા માટે તંત્રએ આપી સૂચના. જ્યાં સ્ટ્રક્ચરની તપાસ નહીં થાય ત્યાં સુધી રહીશોને પ્રવેશવા દેવાશે નહીં. સંપૂર્ણ તપાસ બાદ ફ્લેટમાં રહીશોને પ્રવેશવા દેવાશે. ભાવનગર માધવ હિલ બિલ્ડિંગને સીલ કરવા મનપા કમિશનરના આદેશ. બિલ્ડિંગની બીયુ પરમિશન સસ્પેન્ડ કરવામાં આવી. માધવ હિલના 56 ફ્લેટ ગ્રાહકો અને 70થી વધારે ઓફિસ માલિકોને બિલ્ડિંગ ખાલી કરવા માટે આદેશ કરાયા. જેતપુરના ભોજાધારમાં કાચું મકાન ધરાશાયી થતા 6 લોકો દબાયા. જોકે સ્થાનિકોએ તરત જ કામગીરી કરી તમામને બહાર કાઢ્યા. આ વિસ્તારમાં કાચા મકાનોને લઈને નગરપાલિકાએ ફક્ત નોટિસ આપી સંતોષ માની લીધો હતો. જામનગર મનપાએ કાલાવડ નાકા બહાર આવેલ દરબારગઢથી મટન માર્કેટ વચ્ચેના 5 હાટડીમાં દબાણ હટાવ કામગીરી કરી. જોકે દબાણ હટાવવાની કામગીરી ભાજપના ઇશારે થતી હોવાનો કરાયો આક્ષેપ. જોકે એસ્ટેટ વિભાગે આક્ષેપને નકાર્યો. બિપોર જોવે વાવાઝોડાની આફત બાદ માછીમારોનું સમસ્યામાં થયો વધારો. 4 ઓગસ્ટથી શરૂ થનારી માછીમારીની સિઝન. માછીમારો લોન લઈ પોતાની બોટના સમારકામમાં લાગ્યા. બંદરે લાંગરેલી 3000થી વધારે બોટને દરિયામાં ઉતારવાની કામગીરી કરાઈ. સરકાર તરફથી સહાય કરાય તેવી માછીમારોની માંગ. અમદાવાદના મણિનગર વિસ્તારમાં ગોરના કુવા પાસે ભૂવો પડ્યો. અવરજવરવાળા વિસ્તારમાં ભૂવો પડતા હાલાકી. ભૂવો પડવાના કારણે તે બાદ તંત્ર ઘોર નિંદ્રામાં. રસ્તા પર પડેલા ભૂવા પર માત્ર લાકડીનો ટેકો મુકાયો. જામનગરના હાડાટોડા ગામના રવિન્દ્રસિંહ હનુભા વીરગતિને પામ્યા. પંજાબના ભટિંડામાં ફરજ દરમિયાન થયું મોત. જવાનના પાર્થિવ દેહને તેમના વતનમાં લાવી અંતિમ વિધિ કરાઈ. લશ્કરી સન્માન સાથે રવિન્દ્રસિંહને અપાઈ વિદાય. વડોદરાના ફતેગંજ પંડ્યા બ્રિજ પાસે ડમ્પર અને 4 વ્હીલ ગાડી વચ્ચે થયો અકસ્માત. ડમ્પરનું ટાયર ફાટતા બાજુમાંથી પસાર થતા એક્ટિવા ચાલકે ગભરાઈ ગાડી ડિવાઈડર સાથે અથડાઈ. ઇજાગ્રસ્ત મહિલાનું સારવાર દરમિયાન થયું મોત.
आणंदना उमरेठमां 75 वर्षीय वृद्धि घरकाम माटे आवती महिलाने करी गर्भवती। महिला अस्थिर मगजनी होवाथी वृद्ध आरोपीए लाभ लई आचर्यु दुष्कर्म। उमरेठ पोलीसे दुष्कर्मनो गुनो नोंधी आरोपी विरुद्ध कार्यवाही हाथ धरी। जूनागढ़ अति भारे वरसाद कारण खेतरों थू धोवाण। पाक धोवाण थी खेडूतो मुकाया मुश्किल में। हजारों हेक्टर में वावेल मगफली कपास सोयाबीन पाकनु थू धोवाण। खेतरों में हजू वरसादी पानी भरायेला यथावत। त्यारे भारतीय किसान संघे आवेदन आपी जमीन पुनर्वसन की मांग करी। कार्यवाही न कराए तो आंदोलन की उच्चारी चीमकी। रिपोर्ट जुए बाबाजोड़ा थी नुकसानी की चुकवाशे सहाय। 240 करोड़ की कराई फाड़वणी। कच्छ और बनासकांठा में चुकवाशे सहाय। रिपोर्ट जुए थी प्रभावित जिला माटे राहत समाचार। नुकसान ना अंदाज माटे आवी केन्द्र सरकार की बे टीम। केन्द्रीय आईएमसीटी टीम 4 दिवस सुधी करशे निरीक्षण। कच्छ जामनगर द्वारका की लेशे मुलाकात। बनासकांठा में केन्द्र की टीम धाबा धानेरा जड़िया भाटी गाम की मुलाकात ली थी। वावाजोड़ा थे नुकसान अंगे मेळवी माहिती। दिल्ली की टीम साथ स्थानिक तंत्र की टीम रहेशे हाजर। सुरेन्द्रनगर पाटड़ी तालुका ओडू गाम रस्ताओ बनया बिस्मार। गाम में एंट्री थता ज खाड़ा और उकड़ा ढगलाओं स्थानिकों की हालाकी वधारी दीधी। गाम में पीवाना पानी थी लईने सर्जायेली समस्याए पण सर्जी छे पारावार मुश्केली। महेसाणा में दूधियु राजकारण चरमसीमाए। दूध हितरक्षक समितिए कलेक्टर एसपीने आप्यु आवेदन। हितरक्षक समिति नामनो डेरी ने बदनाम करवा दुरुपयोग करायानो आरोप। जवाबदारों सामे कार्यवाही करायानी मांग। कलोल में शिक्षक संघे कर्यो कामगीरी बहिष्कार। बीएलओ की कामगीरी उपरांत 24 कॉलम की डोर टू डोर कामगीरी सौंपाता राष्ट्रीय शैक्षणिक महासंघे कर्यो कामगीरी बहिष्कार। आ मुद्दे बोलावायेली बैठक बहिष्कार कर शिक्षकों स्थल छोड़ी जता रहा। अरवली भिलोड़ा में तालुका पंचायत ने विरोध पक्ष की ऑफिस तो ताड़ो तूट्यु। भाजपा नेताओं ताड़ो तोड़ी ऑफिस में चोरी करी हो विरोध पक्ष आरोप। समग्र मामलों पुलिस स्टेशन पहुंचो। पुलिस हाथ धरी तपास। भूमाफियाओं कर इमरजेंसी कांस पर दबाण। 15 वर्ष की भूमाफिया कारण थी रही है हालाकी। खुड़ियार माता मंदिर रस्ता पर करायो दबाण। कांस पर बांधकाम कराता खेडूत ने थाय नुकसान। अनेक वक्त रजूआत कराया छता समस्या उकेल नहीं। खेड़ा गरमाड़ा गामे लेक वुड सोसायटी में गैरकायदे दबाण मामलो। खेडूत कांस पर थे दबाण न्यूज सेटिंग गुजराती पर प्रसारित करायो अहवाल। प्रसारित थे अहवाल बाद तंत्र एक्शन में मापणी कर गैरकायदे बांधकाम कराशे दूर। राजकोट जेतपुर में गैरकायदे धमधमता कतलखानाओ। मुद्दे स्थानिकों तेमज हिंदू संगठनों में रोष। जेतपुर मामलतदार कचेरी अपायु आवेदन पत्र। रहनाक विस्तारों में कतलखानाओ धमधमता तात्कालिक असर थी बंद करने कराई मांग। बनासकांठा धानेरा निकलत राजस्थान स्टेट हाईवे बिस्मार हालत में। छेल्ला 3 वर्ष की बिस्मार हालत में रहे हाईवे की हालत वधु चोमासा में खराब थी। कोई वाहन फसाय तो काढ़वा जेसीबी ने लेवी पड़े मदद। हाईवे काम थयु शुरू न थाय त्या सुधी धरना स्थानिकों ने चीमकी। बनासकांठा में फरी एक बार न्यूज सीटिंग गुजराती अहवाल पड़का। खारिया हारीच मार्ग पर शुरू करायो अहवाल बाद तंत्र की कामगीरी। सुरेन्द्रनगर जीआईडीसी विस्तार में गंदा पानी की समस्या ने लेने लोगों में रोष। वोर्ड नंबर 6 महिलाओं पालिका में करी उग्र रजूआत। दूषित पानी ने लेने रोगचाळा की भीति सेवाई। तंत्र ने अनेक वार रजूआतों छता कोई उकेल न आता लोगों में भारोभार रोष। छोटाउदेपुर नगर में भर चौमासे सर्जाई पानी की तंगी। ओरसंग नदी में पूर आता वोटर वर्कर्स की पाइप तूटता सर्जाई समस्या। बे पैकी एक वोटर वर्कर्स बंद थता नगरवासी ने एक दिवस अंतरे अपाय पानी। लोकोने जे पाणी अपाय छे ते पीवा लायक नथी होतुं जेने लईने जनतामां पण रोष जोवा मळी रह्यो छे। बीजी तरफ गंदा अने अशुद्ध पाणीना कारणे रोगचाळो फैलावानी भीति सेवाई। वडोदरा तरसालीमां हजारों गेलन पाणीनो वेड़फाट। मेयरना वोर्डमां हजारों लीटर पाणीनो वेड़फाट थता छेल्ला 3 दिवसथी तंत्रनी कोई ज कामगीरी नहीं। बीजी तरफ नवी लाइननो बोर्स करवानुं काम चालू होवानुं अधिकारीओए जणाव्युं। कच्छ भूजना केरा गाम में रस्ता पर चीकणी माठी पड़ता सर्जाया अकस्मात। ओवरलोड वाहनों में चीकणी माठी पड़ता पण अनेक टू व्हीलर स्लीप थता मार्ग करायो बंद। पोलीस अने ग्राम पंचायत सभ्यों कामगीरी करी रस्तो पूर्ववत कर्यो। राजकोट बारगो पर खाड़ाओं साम्राज्य। गोंडल चौकड़ी थी लईने ग्रीनलैंड चौकड़ी सुधी फक्त ने फक्त खाड़ाओ ज नजरे पड़ी रहा है। आजी डेम चौकड़ी नजीक नेशनल हाईवे पण खाड़ाओं कारण बिस्मार जोवा मळ्यो। वाहन चालकों ने पड़ी है भारी हालाकी।
गांधीनगर सेक्टर 13B ना रहवासी प्राथमिक सुविधा मुद्दे नाराज, गंदकी रोड रस्ता रखड़ता ढोर की समस्या थी लोगों में रोष, रस्ता खोदकाम बाद पुराण अभाव अनेक खाड़ा पड़ा, अनेक रजूआत छता समस्या निराकरण न थता लोगों में आक्रोश। धोराजी में विश्व हिंदू परिषद बजरंग दड़े कर्यो विरोध प्रदर्शन, हरियाणा में बे दिवस अगाउ थयेल हिंदू यात्राओं पर हुमलाना विरोध में प्रदर्शन करायो, धोराजी मेन चौक में करायो विरोध। वडोदरा में गणेश जी की मूर्ति अंगे बहार पड़ेला जाहिरनामा अंगे विवाद, कमिश्नरे माटी की प्रतिमा 9 फूट तेमज पीओपी की 5 फूट की प्रतिमा बनावा जाहिरनामू बहार पड़ता मूर्तिकारों और गणेश मंडळों में रोष, मोटाभागना मंडळोए ऑर्डर करेली मूर्ति बनी गई होवाथी मुश्केली। नवसारी में 25 जेटली गायों ने लंपी वायरस की असर, लंपी ग्रस्त पशुओं ने तबेला थी कराया दूर, लंपी वायरस ना केस वधता पशुपालकों में वधी चिंता। कोड़ीना नजीक चौहान की खाण बनी खेडूतों माटे आफत, खाणों में वरसादी पानी भराता आसपासना 200 वीघा थी वधु खेतरों में पाक निष्फळ जवानो खेडूतों ने डर, खाणों में भराता पानी योग्य निकाल न थाय, योग्य निकाल थाय तेवी खेडूतों की मांग। दाहोदना गुणा गाम में खेतरो हजू पानी में तरबोड़, दिल्ली थी बॉम्ब ने जोड़तो नेशनल कोरिडोर रोड बनया बाद खेतरो में कमरसमा पानी भराया, खेडूतोए समस्यानो निकाल लावा माटी अने वर्तर आपवा माटे उग्र मांग करी, खेडूतोनी समस्यानो उकेल नहीं आवे तो नेशनल कोरिडोर बंद करवानी पण चीमकी उच्चारी, वारंवार रजूआत करवा छता रोड में नाळू न बनावाता खेडूतोना वावेतर पर फरी वळ्या पाणी। नुह फरीदाबाद मानेसर पलवल सोहना पटोदी में 5 ऑगस्ट सुधी इंटरनेट बंद रहेशे, इंडियन रिजर्व बटालियन हेडक्वार्टर नुह में शिफ्ट थशे, हरियाणाए सीएपीएफ की 5 कंपनियों की मांगनी करी, उश्केरीजनक सोशियल मीडिया पोस्ट थी तमाम माटी समिति की रचना। नुह हिंसा दरमियान थे नुकसान पर मुख्यमंत्री खट्टर निवेदन, कहूं कि तोफानी पास थी वसूल रकम पीड़ितों ने चूकवा। ज्ञान वापी में सर्वे पर अलाहाबाद हाईकोर्ट आज चुकादो आपशे, जारे मुस्लिम पक्ष की अरजी पर हाईकोर्टे 27 जुलाई निर्णय सुरक्षित राख्यो हतो। आता वर्षे 16-24 जान्युआरी वच्चे रामलला ने मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा थई शके, पीएम मोदी पास समय मांगियो, कार्यक्रम माटे सीएम योगी ने पण निमंत्रण आपवामां आवशे। लोकसभा में दिल्ली सेवा बिल पर आज थशे चर्चा, भाजपे पोताना लोकसभा सांसदों ने सदन में हाजर रहेवा माटे व्हीप जाहिर कर्युं, लोकसभा में बिल पास करावशे सरकार। पीएम मोदीए करी एनडीए सांसदों साथे बैठक, सूत्रों अनुसार बैठक में पीएमए कह्युं विपक्ष ने जातिओनी राजनीति करवा दो, आपणे गरीब कल्याण माटे काम करवानुं छे। मानहानि केस में राहुल गांधी नु सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट, कहूं कि जो हूं माफी मांगवा मांगतो होत तो पहला ज मांगी लीधी होत, राहुल की अरजी पर 4 ऑगस्टे सुनावणी थशे। विदेश में छुपायेला गैंगस्टरो और आतंकवादियों ने भारत लावा केन्द्रीय एजेंसीओ सक्रिय, सचिन बिश्नोई ने भारत परत लाव्या बाद अर्धो डजन गैंगस्टरो ने टूंक समय में लवाशे, गोल्डी बराड, अर्श डल्ला, गुरुपतवंत, सिंह पन्नू पण गैंग में सामेल। पाकिस्तानी सीमा हैदर ने फिल्म में काम करने प्रस्ताव बनो, फिल्म प्रोडक्शन की टीमें सीमा हैदर साथ करी मुलाकात, सीमा हैदरे कहूं कि एटीएस पास थी क्लीन चीट मब्या बाद फिल्म में काम करीश। बिहार रोहतास डेहरी नोहटा महादेव खोड में जलप्रपात दृश्य साया, पहाड़ पर मुशलधार वरसाद झरणाओ थ सक्रिय, मंदिर परिसर ए हदे धोध वह लगे कि श्रद्धाओं भागव पड़ू। छत्तीसगढ़ सिंधखोल धोध सक्रिय थतानी साथे लोको नाहवानी मजा मानता दिखाया, परंतु सेल्फी लेवाना चक्कर में केटलाक युवकों 90 फूट ऊंचा धोध थी छलांग लगावता पण जोवा मळ्या, धोध पर थी कूदवानो वीडियो थयो वायरल। मनाली में व्यास नदी में आवेला पूर में तणायेली बसनो मामलो, रेस्क्यू की टीमे मळ्या 3 मृतदेह, ज्यारे एक ज परिवारना 3 मृतदेह होवानुं खुल्युं, हजु पण 9 लोको गायब। भारी वरसाद कारण कोटद्वार में मालन नदी का जलस्तर वध्या, नदी पर पाइप थी बनावेलो रस्तो तूट्यो, बे ट्रक फसाया, हयूम पाइप थी बनावेल पुल तूटता बन्ने तरफ चालकों ने भारी हालाकी। तो उत्तर प्रदेश विविध जिला में भारी वरसाद, यूपी लखनऊ अने आ सहित शहर में तोफानी वरसाद, रोड पर फरी वळ्या पाणी।
दक्षिण कोलकाता में भारे वरसाद थी ठेर ठेर पानी भराया। लेक गार्डन्स विस्तार की शेरीओ पानी में गरकाव थी। रस्ता पर पानी भराता स्थानिकों ने वाहन चालकों ने हालाकी। शिमला एमपीएनसी पासे भूस्खलन थयुं जेनाथी बिल्डिंग नी चौ तरफ नुकसान थयुं। रूम नी अंदर सुधी पहुंची गया पत्थरो। जो कि भूस्खलन बाद चार माळना मकान ने भवन ने खाली करावी देवामां आव्युं। मनालीमां मंदीना भणकारा। अतिवृष्टि बाद मनालीना होटल कारोबारीओने नुकसान। मंडी थी कुल्लू मनाली रूट पर बस चलावता खानगी ऑपरेटरो मंदीनी लहर में फसाया। 120 मांथी मांड 30 बसों रूट पर फरता व्यापारीओ में मुश्किली। શિવપુરના કુનો નેશનલ પાર્કમાં વધુ એક ચિત્તાનું મોત। બે દિવસ અગાઉ લાપતા થયા બાદ મળ્યો મૃતદેહ। ચિત્તા તબલશીનો મૃતદેહ કુનો પાર્કથી બહાર મળ્યાની ખબર। બોલિવૂડના મશહૂર આર્ટ ડાયરેક્ટર નીતિન દેસાઈ આપઘાત કર્યો। કરજત સ્ટુડિયોમાંથી મળી આવ્યો પંખા સાથે લટકેલો મૃતદેહ। પોલીસ અને ફોરેન્સિક ટીમે શરૂ કરી તપાસ। आंध्र प्रदेश एक गामनो काउंसिलर पोताने चप्पल वडे थप्पड़ मारता जोवा मळे छे। ते पण सभामां बधानी सामे। ते पोताना वोर्डना लोकोने आपेला वायदा पूरा करी शक्या नहीं अने ते बाद सभामां पोतानी जाते ज चप्पलथी मारवा लाग्यो। नूहमां थयेली हिंसानो प्रत्यक्षदर्शी बन्यो सोनीपतनो वासी। माथा पर बे हाथ राखी लाकड़ी अने डंडा तथा पत्थरोनी वच्चेथी भागी अने बचाव्यो छे। यात्रा दरमियान कोई पोलिस कर्मीओ तैनात न हता, फक्त उपद्रवीओ ज हाजर हता। मुजफ्फरपुरना सीतामढ़ी अने शिवहरना केटलाक विस्तारोमां धर्म परिवर्तनना खेलनो पर्दाफाश। सीतामढ़ीना डुमरीमां मोटी संख्यामां एकठा थयेला लोकोने ईसाई धर्म अपनावा प्रलोभन अपाई रह्या छे, त्यां ज लोकोए कर्यो हंगामो। पुलिसे स्थळ पर पहोंची ईसाई पुस्तकों अने साहित्य कर्यो कब्जे। ज्यां अशिक्षा अने बेरोजगारी वधु होय तेवा विस्तारोने आ मिशीनरीओ टार्गेट करती होवानुं पण तपासमां बहार आव्युं। यूपीना हरदोईमां रस्ता वच्चे ज छलकाया जाम पर जाम। दारूडियाओए रस्ता पर ग्लास राखी बनाव्या पेग। वाहन चालकोनी अवर जवर ने असर, ज्यारे वीडियो थयो वायरल। नूरपुरमां नशा तस्करोनी विरुद्ध पोलीसनुं अभियान। 260 ग्राम हेरोइन अने 52,000 रोकड़ा साथे एक आरोपीनी कराई धरपकड़। ग्वालियरमां युवती पर प्रेमनो भूत एवुं सवार थयुं के तेणे प्रेमीने पामवा माटे मेगीमां ऊंघनी गोळीओ नाखी नाना नानी अने मामाने खवडावी दीधी। हाल त्रणे सारवार हेठळ। अक्षय कुमार स्टारर फिल्म ओएमजी 2 ने सेंसर बोर्डे सर्टिफिकेट आप्युं। एटले के 18 वर्षथी ओछी उमरना युवको आ फिल्म नहीं जोई शके। जो के सेंसर बोर्डे आ फिल्ममां कोई कट लगाव्यो नथी। अभिषेक बच्चन अने सैयामी खैर की अपकमिंग फिल्म घूमर में फर्स्ट लुक जेनो सामे आव्यो। आ फिल्म 18 ऑगस्ट रोज थशे रिलीज। फिल्म में शबाना आजमी अने अंगद बेदी पण जोवा मळशे। आयुष्मान खुराना अने अनन्या पांडे ने फिल्म ड्रीम गर्ल 2 नु ट्रेलर रिलीज थयो। कॉमेडी ड्रामा फिल्म 25 ऑगस्टे थिएटर में रिलीज थशे। सिद्धार्थ मल्होत्रा अने कियारा अडवाणी इटाली में मनावी रहा छे वेकेशन। कियारा अने सिद्धार्थ इटाली में रोड पर सामान लई अने फरता नजरे पड़ा। राजस्थान कोटानी अनिता सिंहे मिस इंडिया यूनिक 2023 नो ताज पोताना शिरे कर्यो। कोटा पहुंचता ज अनिता सिंहनु भव्य स्वागत करवामां आव्यु। पाछळ आवती ट्रेन साथे सेल्फी लेवी युवक ने भारे पड़ी। युवती पोतानी धून में मग्न हतो अने तेने लाग्यु कि कदाच ते ट्रेनना रस्ता में उभो नहीं रहे। जो कि ट्रेन आवतानी साथे ते माणसने जोरथी अथड़ावी अने जती रही हती। व्यक्तिना हाथमांथी मोबाइल पड़ी गयो अने ते पोते इजाग्रस्त थयो। एक व्यक्तिए पोताना शरीर पर आग लगावी अने मोटी बिल्डिंग परथी मार्यो कूदको। नबळा हृदयना लोकोना वीडियो जोई श्वास थंभी जशे। आ वीडियो में जोसेफे पोताना शरीर ने आग लगाड़िया बाद दोरडानी मदद थी ऊंची इमारत में नीचे आवे छे। आ करीने तेणे वर्ल्ड रेकॉर्ड बनाव्यु छे। वायरल वीडियो में जोई शकाय छे कि आ व्यक्ति रस्ता पर खतरनाक बाइक स्टंट करी रह्यो छे। तेणे बाइक ने आगळथी हवामां उछाळ्यु। तेने ए वातनो जराय डर नथी कि ते आ स्टंट एना माटे अथवा तो अन्य वाहन चालको माटे जीवलेण साबित थई शके छे। गगनचुंबी इमारतों पर स्टंट करवा माटे जाणीता फ्रेंच डेर डेविल रेमी लुसिडीनु हांगकांगमां एक बहुमाळी इमारत परथी पड़ता थयो बाद पग लपसी जता 68 मां माळेथी पड़ी गयो।
लग्न की उजवणी करवा युगले ऊंचा पहाड़ पर मार्यो कूदको। प्रेम एवी रीते उजव्यो कि श्वास रोकाई जाए। कपल नी साथे तेमना संबंधीओ पण ऊंचा पहाड़ पर कूदी रहा छे। आ कपल्स तेमना लग्न की यादगार बनावा माटे ऊंचा पहाड़ पर स्काय डाइविंग करे छे। अमदावाद में रोंग साइड वाहनों चलावता लोको माटे एमसी नो नवो प्रयोग। शहर रस्ता पर मुकाया टायर किलर बम्प। शहर में उत्तर पश्चिम जोन खाते चाणक्यपुरी ब्रिज ना सर्विस रोड पर बम्प मुकाया। टायर किलर बम्प थी रोंग साइड जनारा वाहन चालकों की कार ना टायर ने थशे नुकसान। अमदावाद में जाहिर रस्ता पर वाहन पार्क कर्यू तो एमसी की टीम वाहन लॉक करशे। पुलिस बाद हवे एमसी पण एक्शन मोड में। गुजरात हाईकोर्ट ना आदेश बाद एमसी की टीम कामे लागी। अमदावाद पुलिस की ट्राफिक ड्राइव बाद आरटीओ पर लागी कतार। ड्राइव शुरू थता ज दंड भरवा लोग दौड़िया। वाहन चालकों की लाइन लागता वधाराया काउंटर। मोरबी एसपीए जाहर पत्रो परिपत्र जाहर कर्यो जेमां पुलिस अधिकारी और कर्मी ने ट्राफिक नियमों पालन करवा माटे सूचना अपाई। कोई पुलिस कर्मी नियमनो भंग करशे तो हाथ धराशे कार्यवाही। पुलिस अधिकारी स्टाफ सामेनी कार्यवाही की जाण पण करवी पड़शे। सूरत में ओवरस्पीड ड्राइविंग करनारा चालक विरुद्ध पुलिस की कार्यवाही। जुलाई में जोखमी ड्राइविंग करनारा 423 केस। ड्रिंक एंड ड्राइव 254 केस करी कार्यवाही कराई। सूरत कामरेज टोल प्लाजा पर डंपर चालकों की मनमानी यथावत। वधु एक डंपर चालके टोल प्लाजा ने नुकसान पहुंचाड्यू। टोल मांगवा मा आवता डंपर चालक टोल प्लाजा नु बोम बेरियर तोड़ी थयो फरार। घटना सीसीटीवी में कैद। सूरत में जोखमी मुसाफरी नो वधु एक वीडियो वायरल। अमरोली रूट पर चालती सीटी बस में जीवना जोखमें लटकी और मुसाफरी करते वीडियो सामे आव्यो। पुलिस द्वारा वारंवार सावचेत करवा छता मुसाफरो और सीटी बस चालकों तोड़ी रहा छे नियम। अमदावादना सोनी बजार में बंगाळी कारीगरों माटे महत्वनी जाहेरात। एसोसिएशन में जोड़ायेला बंगाळी कारीगरों 15 ऑगस्ट बाद एक थी वधु दुकानों नहीं बनावी शके तथा पोताना त्यां कामे राखता कारीगरों नाम और सरनामानी तरत जाण करशे। राजकोट सोनी बजार में त्रण आतंकी पकड़ावा अंगे जेम्स एंड ज्वेलरी एसोसिएशन प्रमुख नु निवेदन। कहूं कि 50% बंगाळी कारीगरों नहीं करावता केवायसी। व्यापारीए कारीगर केवायसी नो राखवो जोईए आग्रह। राजकोट में आवेली 25,000 थी वधु नानी मोटी दुकानों। बंगाळी एसोसिएशन प्रमुख नु निवेदन। कहूं कि राजकोट में 40-50,000 बंगाळी कारीगरों काम करे छे परंतु मात्र 500 लोकोनुं ज रजिस्ट्रेशन थयुं छे। अमे करी रह्या छीए रजिस्ट्रेशन करावा माटे अपील। पाटण एमएलए किरीत पटेल नो पाणी पुरवठा मंत्री ने पत्र। सरस्वती नदी में पाणी छोड़वा लख्यो पत्र। सिद्धपुर सरस्वती नदी में लोग श्रवण मास में स्नान करवा माटे अने धार्मिक विधि करवा आवता होय छे ते हेतु थी पाणी छोड़वा मांग। गुजरात विधानसभा सत्र की तारीख नक्की थई। 13-14-15 सप्टेम्बरे विधानसभा सत्र योजाशे। राज्यपाले 3 दिवसना सत्र पर मारी महर। 3 दिवसीय विधानसभा सत्र में 2 बिल पण मुकाशे। प्रदेश कांग्रेस महिला प्रमुख जेनीबेन ठुम्मरे महिलाओं गुम थवाना मुद्दे सरकार सामे चढ़ावी पायो। कहूं कि राज्य सरकार फक्त महिला सशक्तिकरण की पोकड़ बातों करे छे। आगामी समय में महिला कांग्रेस रोड पर उतरशे। महिलाओं हक माटे जे करवू पड़शे ते करशे अने आ साथे तैयारी पण बतावी। महिलाओं गुम थवा मुद्दे हवे जेनीबेन ठुम्मर नो हुंकार अने आ साथे तेओ आव्या हवे मैदाने। महिलाओं गुम थवा मुद्दे हाल जेनीबेन ठुम्मर हुंकार अने आ साथे तेओए महत्वनुं निवेदन आप्युं छे अने कीधुं छे के महिलाओं गुम थवा मुद्दे हवे तेओ मैदाने आव्या। तो हाल समाचारोमां हाल बस आटलुं ज, परंतु नजर करिए टॉप 3 हेडलाइन्स पर। तो आज थी दक्षिण गुजरात में वरसाद की आगाही। आती काल थी वरसाद की तीव्रता वधशे। इस्कॉन अकस्मात में तथ्य पटेल पिता प्रज्ञेश पटेल की जामीन अरजी पर सुनावणी। अमदावाद ग्राम्य कोर्ट में हाथ धराशे सुनावणी। अमदावाद में आज एमसी स्टेडिंग कमिटी बैठक मळशे। आरोग्य और रोड रस्ता काम मंजूर कराशे।